ट्रैक्टर ट्राली पा के ते पिंड मिट्टी सुटदे रहे आ। मैनू कहने बुण जुंगल दित्ती चल बाहर लै सौदिया आ गया लंड फालो डैन आ गई। वो साहब हो गया भी इत्थे आन के हुण मैं ते रंबल खाना भैन दी बुद्धि ना इत्थे कोई काम चजदा। इत्थे तबूक चुको भैन दी लन दाल मूंगी दी मसरां दी भुक्की भैन दी लन डोडे फीम कैप्सूल सारा कुछ इत्थे मिलदा। भैन जो बुरा हाल आ मैं ना ते भुल भुलेखे ना आयो भैन दी लन लैनी जेहड़ी चाट नाल पैली आ गई ओदे विच को ला के ते अपने डंगर चार रख के अपने लौड़े लग गए। दुनिया का झोल समझते लौड़े लग गए। लोगों के चुतिया पोसे लौड़े लग गए। प्यार भी सोचा था कि होगी चैन सुकून की नैन, उसके लौड़ों के चक्कर में मेरे लौड़े लग गए। लौड़े लग गए, लौड़े लग गए।